इंस्पेक्टर जनरल पुलिस आज़ाद कश्मीर डॉक्टर आमिर शेख, DIG मीरपुर रीजन मीरपुर डॉक्टर खालिद महमूद चौहान, SSP बिम्बर राजा मोहम्मद अकबल खान की खसूसी हदायत पर DSP हेडक्वार्टर मोहम्मद नसीर की निगरानी में SHO पुलिस थाना बरनाला मोहम्मद अरशद चौधरी ने बरनाला से चोरी होने वाली ट्रैक्टर ट्राली का सुराग लगाते हुए 12 दिन के अंदर चोरों को गिरफ्तार करके ट्रैक्टर ट्राली बरामद कर ली। मलिक मोहम्मद अशरफ वालिद मोहम्मद खान को मल्क साकन डोबे तहसील बरनाला ने तहरीरी दरख्वास्त दे रखी थी कि उसका ट्रैक्टर ट्राली PSO पेट्रोल पंप से नामालूम चोर चुरा कर ले गए, जिस पर SHO बरनाला मोहम्मद अरशद चौधरी ने पुलिस नफरी के हमरा इंतहाई बेहतरीन हिकमत अमली से और दिन रात कोशिश करके मुलजमान को ट्रेस करते हुए मुलजमान जीशान वल्द अल्लाह रखा कौम राजपूत, मोहम्मद जमील वल्द मोहम्मद जहांगीर अहमद कौम मल्क साकनान चन्याड़ा तहसील बरनाला को समानी से गिरफ्तार करके चोरी शुदा ट्रैक्टर ट्राली बरामद कर लिया। इस मौके पर SHO बरनाला का कहना था कि जराइम किसी भी नोयत का क्यों ना हो, मुलजम से किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। मोहम्मद हनीफ गोंदल, टॉप 1 न्यूज़, मोएल छम्ब।